जय जगन्नाथ। चलित सप्ताह शेष आड़क बंगोपसागर में पुणी एक लघुचाप सृष्टि होबार संभावना रही। लघुचाप प्रभाव में दक्षिण ओडिशार प्रबल अति प्रबल वर्षा होबार संभावना रही। एने पाणीपाग विभाग पक्षर सूचना मिली। अन्यपटे दक्षिण ओडिशा और आंध्र उपकूल में घूर्णिबलय सक्रिय रही, जार प्रभाव में राज्य में अधिकांश स्थान में घड़घड़ी पवन सह वर्षा हो पारे। किसी स्थान में 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर पवन बहिबार संभावना रही। तेबे सेहीपरि आज प्रबल अति प्रबल वर्षा सह बिजुली घड़घड़ी मालकानगिरी जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी करा जायछि। आसंता 13 तारिख पर्यंत राज्य में विभिन्न स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा होबार संभावना रही बेले पाणीपाग विभाग पक्षर सूचना मिली। प्रबल वर्षा पर विभिन्न जिला को सतर्क सूचना दि जाइए। तो आपण मैंने क्यों जिलार आम वीडियो देखुं निश्चित भाव में कमेंट करूँ। आपंक एरिया पाणीपाग खबर कौन निश्चित भाव में कमेंट जनातु। चैनल को सब्सक्राइब करूँ, वीडियो को लाइक करूँ। जय जगन्नाथ।